ये कहाँ भाग के जा रही है? ये तो कुछ खाने के लिए लिया है। अब तो मज़े से बैठ कर खाएगी। अरे सारा तो खा लिया, आप कुछ और लेने जा रहे थे। ये क्या है? ये भी खाएगी? नहीं, ये नहीं खाएगी, ये तो शैम्पू है। ये क्या हाथ है? ये क्या बना रही है? कॉटन कैंडी लेके आए हैं। अरे ये तो कड़वी है। ओहो, मजाक कर दिया इसके साथ।